1 मई को अचानक मौसम ने करवट लिया और हवाओं के साथ साथ मूसलाधार बारिश शुरू हुई, जिसके बाद रायपुर के आधे से ज्यादा सिग्नल बंद हो गए, जिसे अब जल्द ही ठीक किया जा रहा है। यातायात के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक प्रशांत शुक्ला ने कहा कि तकनीकी खराबी की वजह से सिग्नल प्रभावित हुए हैं, जिसे जल्द ही बना लिया जाएगा। जहां पॉइंट ड्यूटी कर रहे जवानों को भी समझाइश दी गई है कि वे भी लोगों को समझाएं कि अभी सिग्नल टेक्निकल वजह से बंद है, जिसे जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा। सर, रायपुर शहर के अधिकांश सिग्नल जो हैं वो बंद हो गए हैं और वहाँ पे एक राउंड चौक टाइप का बन गया है। सिग्नल अभी जो बहुत ज़्यादा आंधी तूफान कुछ दिन पहले आया था, तो किसी टेक्निकल कारण से कुछ सिग्नल बंद हुए हैं, उन्हें फिर से रिस्टोर किया जा रहा है, चालू कराने का काम किया जा रहा है। जी, ये कब तक हो जाएगा सर? ये जल्दी इसको चालू कराने का प्रयास कर रहे हैं, जल्दी चालू हो जाएगा। जी, लोग कंफ्यूज हो रहे हैं सर। कुछ लोग तो सिग्नल का इंतजार करते हैं, वो डर रहे हैं कि कहीं ई चालान हमारे घर ना पहुँच जाए। अब वहाँ पे जो पॉइंट ड्यूटी कर रहे हैं उनको बताया जा रहा है कि सभी को बताएं कि अभी जब तक सिग्नल बंद है वो नॉर्मल आते आते रहें। CCN शार्ट न्यूज़ के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।